أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم سٹوڈنٹس. سٹوڈنٹس آج کا ہمارا جو لیکچر ہے وہ ہے اسکیئر روٹ کے بارے میں. ٹھیک ہے, کل ہم نے پڑھا تھا اسکیئر کے بارے میں, آج ہم پڑھیں گے اسکیئر روٹ. اسکیئر روٹ کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے آپ یہ چیز دیکھیں کہ آپ نے جیسے یہ کیا تھا کل, آپ کو میں نے یہ چیز دکھائی تھی کہ ون کا اسکیئر لیں, ون ملٹی پلائی بائی ون تو اکول آئے گا ون کا, ٹو کا اسکیئر, یعنی کہ اپنے ہی نمبر سے ملٹی پلائی کرنا اسکیئر کہلاتا ہے. ٹھیک ہے, اسکیئر روٹ کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ یہ دیکھیں, آپ کو اوپر نظر آ رہا ہے ڈویژن ہاؤس. ٹھیک ہے, آپ نے ڈویژن ہاؤس اس طرح بنتا ہے اور یہ جو سائن ہے یہ اسکیئر روٹ کا ہے. اس کی جو ویلیو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ون بائی ٹو. اسکیئر روٹ کی جو ویلیو ہے وہ ون بائی ٹو ہوتی ہے. آپ کیا کریں گے, اسکیئر روٹ جیسے آپ نے لیا ون کا تو آپ کیا اس کی فیکٹرائزیشن کرتے ہیں ہمیشہ. ون کے فیکٹرس کیا بنیں گے, ون ملٹی پلائی بائی ون, یعنی کہ ون کتنے ٹائمس ہے, ٹو ٹائمس ہے. ٹھیک ہے, اور یہ انڈر روٹ سے کینسل ہو جائے گا اب اسکیئر روٹ سے. ٹھیک ہے, یہ اسکیئر روٹ کی ویلیو چونکہ ون بائی ٹو تھی اس لیے ہم نے اس کو اس طرح کیا. یہ دیکھیں ٹو کا انڈر روٹ ٹو ہے. ٹھیک ہے, اسکیئر روٹ تو آپ نے کیا کیا ہے, یہ ٹو ٹو ٹائمس ہے تو آپ نے اس کی پاور ٹو لکھ دی. ٹھیک ہے, ٹو ٹو ٹائمس ہے اس کی پاور ٹو, اور یہ جو ہے اسکیئر روٹ کی جو ہے ویلیو وہ کیا تھی, ون بائی ٹو. ٹو ملٹی پلائی ہو جائے گا ون بائی ٹو سے تو یہ کٹ گیا اور سمپل آپ کے پاس ٹو رہ جائے گا. ٹھیک ہے, آپ نے اسی طرح فور کا لینا ہے اسکیئر روٹ. فور کا اسکیئر روٹ لیں گے تو کیا آئے گا, ٹو. نائن کا اسکیئر روٹ تھری, سکسٹین کا فور, ٹوینٹی فائیو کا فائیو. اس کی فیکٹرائزیشن کریں گے تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ اپنے ہی ٹیبل پہ فیکٹرائز ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ جیسے فور کی فیکٹرائزیشن کی تو کیا آئے گا, ٹو بائی ٹو آئے گا, ٹو ٹو زا فور ہوتا ہے. نائن کی فیکٹرائزیشن کی تو کیا آئے گا, تھری ملٹی پلائی بائی تھری, تھری تھری زا نائن. ٹھیک ہے, سکسٹین کی فیکٹرائزیشن کریں, فور ملٹی پلائی بائی فور. ٹھیک ہے, اسی طرح ٹوینٹی فائیو کی فائیو ملٹی پلائی بائی فائیو, تھرٹی سکس کی سکس ملٹی پلائی بائی سکس, فورٹی نائن کی سیون ملٹی پلائی بائی سیون. آپ نے جو کل ٹیبل کیا تھا اسکیئر کا, ٹھیک ہے نا, اسکیئر کا جب آپ نے ون کا اسکیئر لیا تھا ون آیا تھا, ٹو کا اسکیئر لیا فور آیا. ٹھیک ہے, اسی طرح اس کو اسکیئر روٹ میں کرتے ہوئے اس کو آپ نے اس کی ویلیوز کو سولو کرنا ہے, یعنی کہ اس کی فیکٹرائزیشن کرتے ہوئے اس کا اسکیئر روٹ کینسل ہوتا جائے گا. ٹھیک ہے, اچھا اسکیئر روٹ اور یہ ڈویژن ہاؤس میں تھوڑا سا چینج ہے. ٹھیک ہے, یا تو آپ اس طرح بناتے رہے ہیں یا اس طرح, لیکن اسکیئر روٹ ایسا نہیں ہے. چھوٹا سا الٹا بھی لکھ کے اس کے بعد اسٹریٹ لائن جائے گی اور اس کے بعد آپ کا یہ اسکیئر روٹ بن جائے گا. ٹھیک ہے, اسکیئر روٹ کو آپ نے اس طرح ڈویژن ہاؤس کی طرح نہیں بنانا. سم ٹائم ایسے ہوا ہے کہ بچوں نے اسکیئر روٹ کے کوشچنس کرتے ہوئے ڈویژن ہاؤس بنا دیا, وہ کانسیپٹ ہی غلط ہے. ٹھیک ہے نا, وہ اسکیئر روٹ کو ریپرزینٹ کر ہی نہیں رہا. اور اس کے اسکیئر روٹ کی جو پاور ہے ایکچوئل میں وہ کیا ہے, وہ ہے ون بائی ٹو. ٹھیک ہے, آئیں ذرا کوشچن کی سائڈ پہ. سب سے پہلے اس کی ڈیفینیشن دیکھیں کہ کیا کس طرح ہم اس کو سولو کر سکتے ہیں. اسکیئر روٹ آف نمبرس وی نو دیٹ 49, اگر آپ 49 کا اسکیئر لیتے ہیں تو وہ کیا آئے گا, اس کی فیکٹرائزیشن کریں, 7 7 ز 49. ٹھیک ہے, اس کو آپ نے اسکیئر روٹ میں کر دیا اور اس کا آنسر آئے گا 7. 7 کیسے آتا ہے یہ بھی بتاتی چلوں کہ جب آپ نے 7 اس کی فیکٹرائزیشن کی ہے 49 کی تو وہ آیا ہے 7 ملٹی پلائی بائی 7. ٹھیک ہے, اسکیئر روٹ اپلائی کرتے ہوئے آپ دیکھیں 7 کتنے ٹائمز ہے, 2 ٹائمز ہے. اسکیئر روٹ کی ویلیو کیا ہے, 1 بائی 2 ہے, 2 ملٹی پلائی 1 بائی 2 وہ کینسل ہو جائے گا تو آپ کے پاس 7 رہ جائے گا. To find the square root of a number, we must first express the number as a product of two equal factors. ٹھیک ہے, اب جیسے یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے فار ایگزامپل 64 ہے, ویسے تو آپ کے پاس 8 8 64 بنتا ہے نا, لیکن سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ بچوں کو ٹیبلس اچھی طرح یاد نہیں ہوتے تو وہ یہاں پر سائڈ پہ لے جا کے اس کی فیکٹرائزیشن کرتے ہیں. جیسے ایل سی ایم آپ لیتے ہیں اس طرح اس کو فیکٹرس میں کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ دیکھیں تو 4 16 سا ہوتا ہے 42, 64 4 ملٹی پلائی بائی 16 اکول ٹو 64, لیکن جب آپ 16 کی فیکٹرائزیشن کریں گے تو وہ کیا آئے گا, 2 8 16, 4 ایز اٹ از رہ گیا اور اس کی فیکٹرائزیشن کیا آئے گی, 2 8 16. اب آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ 8 ہم ایز اٹ از لکھ لیں گے, 4 ملٹی پلائی بائی 2 اکول 8 آ جائے گا. سمپل آپ اس کو اگر ٹیبلز آتے ہیں تو آپ اس کو سمپل بھی سولو کر سکتے ہیں, 8 8 64. ٹھیک ہے, تو اس کا جو اسکیئر روٹ آئے گا 64 کا اگر آپ اسکیئر روٹ لیں تو اس کا آنسر کیا آتا ہے, 8. ٹو فائنڈ دا اسکیئر روٹ آف فریکشن اینڈ ڈیسیمل وی ورک ان دا سیم وے. ٹھیک ہے, جب ہم ڈیسیمل کو کرتے ہیں یا فریکشن کو کرتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں, اس کا اسکیئر روٹ اسی طرح ہی لیں گے.
फॉर एग्जाम्पल आपके पास है टू होल 7 बाय 9, ठीक है, 2 9 18, 18 प्लस 7 25, ठीक है, 25, 2 मल्टीप्लाई बाय 9, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा होल नंबर से और प्लस कर देंगे आप न्यूमिनेटर को 25 बाय 9, 25 बाय 9 के अगर आप फैक्टराइजेशन करें, 5 5 से 25 और 3 3 से 9, इसकी फैक्टराइजेशन हुई 5 बाय 3, ठीक है, जब आप इसको स्क्वायर रूट के साथ करेंगे कैंसिल तो आपके पास आ जाएगा 5 बाय 3। ये आपको यहाँ पे कंप्लीट सॉल्व मैं आपको आगे करके दिखाती हूँ। यहाँ पे ये क्वेश्चन की साइड पे आए, ये देखें, फाइंड द स्क्वायर रूट ऑफ फॉलोइंग नंबर। सबसे पहले आप ये देखें कि आपके पास है 81। रीराइट क्वेश्चन करने के बाद आपने इसका स्क्वायर रूट लेना है। स्क्वायर रूट लेने के बाद इसकी फैक्टराइजेशन करें, यानी कि इसको अपने ही नंबर पर मल्टीप्लाई कर दें। जैसे आप 81 को करते हैं, आप देखेंगे 9 9 81, 9 2 टाइम्स है और स्क्वायर रूट की वैल्यू क्या थी, स्क्वायर रूट की वैल्यू है 1 बाय 2, ये 2 इससे कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। इस जो आपके आपने ब्रैकेट के अंदर 2 लिखा है, या बाहर भी लिख सकते हैं, ठीक है। और ये ब्रैकेट किसको रिप्रेजेंट कर रही है, मल्टीप्लाई को, ठीक है। आपको पता है ब्रैकेट से पहले या बाद में जो भी वैल्यू होती है वो आपस में मल्टीप्लाई होती है, ठीक है। आप क्या करेंगे, 2 मल्टीप्लाई या ब्रैकेट 1 बाय 2, 2 2 से कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास आंसर आ जाएगा 9। तो 81 का क्या आएगा, स्क्वायर रूट 9। इसी तरह 4 का स्क्वायर रूट क्या आएगा, इसको स्क्वायर रूट पे पहले करें फिर इसकी फैक्टराइजेशन करें, 2 मल्टीप्लाई बाय 2 इक्वल टू 4, ठीक है। 2 कितने टाइम्स आया, 2 2 टाइम्स आया। स्क्वायर रूट की वैल्यू क्या थी, 1 बाय 2 थी, 1 बाय 2 को अगर आप करें तो 2 2 से कैंसिल हो जाएगा और 2 की पावर में 1 आ जाएगा, इसलिए हम इसकी पावर जो 1 होती है वो नहीं लिखते, तो एज हमारे पास आंसर में 2 ही वैल्यू रह जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए 16 है, वही मेथड आप इसको इस पे भी यूज करें। 16 के लिए आप क्या करेंगे, 4 4 16, 4 कितने टाइम्स आए, 2 टाइम्स आए, ठीक है, 1 बाय 2 आ गया। जब आपने स्केयर रूट का, स्केयर रूट 1 बाय 2 के इक्वल है, यहाँ तो आप स्केयर रूट से भी इसको कट कर सकते हैं, अगर नहीं तो आप इसको इसी तरह ही करें, ठीक है। नहीं, ये आपने पिछले क्वेश्चन में, ये जो आपकी एग्जाम्पल है आपकी बुक पे, उसमें डायरेक्ट गया हुआ है तो आपको समझ में नहीं आएगा, आप इस तरह कर लें, ठीक है। मैं रिपीट कर रही हूँ यही क्वेश्चन को, 81 है, 81 को स्केयर रूट में लाए, स्केयर रूट में लाते हुए आपने इसकी फैक्टराइजेशन करनी है। फैक्टर्स बनाएंगे तो 9 9 81, फैक्टर्स आपने ऐसे बनाने हैं जैसे आपको कल मैंने एक टेबल बताया था स्केयर का, कि 1 1 2 2 3 3, ठीक है। आपके पास जो क्वेश्चंस हैं वो इसी टाइप के होंगे, इसलिए आप इसकी सिंपल सिंपल फैक्टराइजेशन करें, 9 9 81, 9 की पावर में 2 और स्केयर रूट का जो वैल्यू है वो है 1 बाय 2, 2 2 से कैंसिल हो जाएगा और 9 आपके पास आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 49 को स्केयर रूट में लेकर आए, उसके बाद इसकी फैक्टराइजेशन करें तो 7 7 49 होता है, ठीक है। आप क्या करेंगे, 7 कितने टाइम्स है, 2 टाइम्स, और उसके बाद स्केयर रूट की वैल्यू क्या थी, 1 बाय 2। यहाँ पे मैंने मल्टीप्लाई का साइन भी आपको बता दिया लगा के, ठीक है। ये मल्टीप्लाई जब होगा तो आप इस तरह भी कर सकते हैं, 2 मल्टीप्लाई 1 बाय 2, 2 1 2 डिवाइडेड बाय 2, जब डिवाइड हो रहा है तो अंडरस्टूड है कि आपके पास 1 ही आएगा इसकी पावर, और जब पावर में 1 हो या आपके डिनोमिनेटर में 1 हो तो हम उसको इतना बोदर नहीं करते हैं, उसको लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो वह आपके पास 7 आंसर रह जाएगा। 1 का स्क्वायर रूट अगर लेते हैं तो 1 अपने ही नंबर से मल्टीप्लाई होगा, यानी कि 1 मल्टीप्लाई बाय 1, इसका स्क्वायर रूट लिया, 1 कितने टाइम्स है, 2 टाइम्स, स्क्वायर रूट की वैल्यू 1 बाय 2 थी, 2 2 से कैंसिल, आपके पास आ जाएगा 1। और इसी तरह आपने 100 की फॉर्म को करना है। अच्छा जी, आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो भी स्क्वायर रूट का, लेकिन यहाँ पे आपके पास फ्रैक्शन में आ गया, वहां पे आपके पास सिंगल डिजिट था, ये वाला आप इजीली कर रहे थे क्योंकि आपको वो टेबल बता दिया गया था, उस टेबल को मद्देनजर रखते हुए आप इसको इजीली कर सकते थे। लेकिन अब यहाँ पे आपके पास आ गया स्क्वायर रूट में, इसमें भी कुछ मुश्किल नहीं है, सेम वही मेथड है, जस्ट आपने ये करना है कि आपने पूरे क्वेश्चन के ऊपर स्क्वायर रूट लगाना है। सबसे पहले आप ये बात सोच समझ लें, समटाइम ऐसे होता है कि बच्चे स्क्वायर रूट लगाते हैं, स्क्वायर रूट जस्ट 9 तक रह जाता है, 16 को कवर नहीं करता, इट्स मीन उन्होंने उसको क्वेश्चन को ठीक तरीके से समझा ही नहीं। ये आपने होल का लेना है, मीन्स के यहाँ से स्केयर रूट स्टार्ट होगा 9 बाय 16,
कंप्लीट जो आपकी क्वेश्चन है वो स्क्वायर रूट में आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपने इसी तरह फ्रैक्शन में ही रखते हुए इसको फैक्टराइजेशन करना है, ठीक है ना। फ्रैक्शन में ही रखते हुए इसकी फैक्टराइजेशन करें, फैक्टर्स बनाएं। 9 का फैक्टर्स क्या बनेंगे? 3 मल्टीप्लाई बाय 3, और 16 के फैक्टर क्या बनेंगे? 4 मल्टीप्लाई बाय 4, ठीक है। और स्क्वायर रूट चलता जाएगा, स्क्वायर रूट को आपने अभी खत्म नहीं करना। नेक्स्ट में आपके आगे क्या करोगे? 3 बाय 4 है वैल्यू, ठीक है। और ये कितने टाइम्स है? ये 2 टाइम्स है। अब आप इसको ब्रैकेट के बाहर लिखेंगे, अब ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे तो वो सिर्फ 3 पे आएगी, इसलिए हम इसको होल ब्रैकेट करने के बाद 2 जो है मल्टीप्लाई का वो बाहर ले जाएंगे, ठीक है। यहां से मैं दोबारा बता रही हूँ, यहाँ पे आपने स्क्वायर रूट लगाना है पूरे क्वेश्चन पे, ठीक है। कोई को समटाइम ऐसे हुआ है बच्चों ने जस्ट 9 हाफ स्क्वायर रूट लेते हैं, हाफ स्क्वायर रूट लेंगे तो क्वेश्चन रॉन्ग हो जाएगा। आपने क्या करना है? कंप्लीट स्क्वायर रूट पुट करना है, उसके बाद इसकी फैक्टराइजेशन करें। फैक्टराइजेशन करने के बाद जब आप इसकी पावर में 2 लिखते हैं कि ये इतने टाइम्स है, तो वो आपने ब्रैकेट के बाहर लिखना है। अगर आप यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर लिखोगे तो क्या होगा? वो सिर्फ 3 के पावर में आ जाएगा 2। 4 का 2 कहाँ चला गया? यहाँ तो, या आप इस तरह कर सकते हैं कि इसकी ब्रैकेट सेपरेट कर लें, यानी कि 3 को अलहदा ब्रैकेट में कर लें और 4 को अलहदा ब्रैकेट में कर लें। अगर नहीं तो आपने होल ब्रैकेट लिखने के बाद जो 2 लिखना था, यानी कि ये इतने टाइम्स है, वो आप ब्रैकेट के बाहर लिखेंगे। उसके बाद मल्टीप्लाई बाय 1 बाय 2। 1 बाय 2 क्या था? स्क्वायर रूट की वैल्यू थी। अब आपने क्या करना है? 2 2 से कैंसिल हो जाएगा, आपके पास यहाँ 1 रह जाएगा। सो आपका आंसर क्या आएगा? 3 बाय 4। नेक्स्ट क्वेश्चन भी ऐसी है, 25 डिवाइडेड बाय 49। स्क्वायर रूट लें कंप्लीट का, स्क्वायर रूट लेने के बाद इसकी फैक्टराइजेशन करें। फैक्टर्स इसके क्या बनेंगे? 25 के फैक्टर्स बनते हैं 5 मल्टीप्लाई बाय 5, 49 के फैक्टर्स 7 मल्टीप्लाई बाय 7। अब ये देखेंगे 5 और 7 दोनों ही 2 टाइम्स है, आप ब्रैकेट लगाने के बाद इसके बाहर 2 लिख दें, ठीक है। ब्रैकेट क्लोज करने के बाद जब आपने 2 लिख दिया तो स्क्वायर रूट की वैल्यू क्या थी? स्क्वायर रूट की वैल्यू है 1 बाय 2। अब ये जो 1 बाय 2 है मल्टीप्लाई हो रहा है 2 से, ठीक है। अगर आप इसको मल्टीप्लाई करके देखते हैं तब भी 2 मल्टीप्लाई बाय 1 वो 2 के इक्वल ही आएगा, डिवाइडेड बाय 2। जब आप इसको कैंसिल करेंगे तो आपका आंसर 1 ही आएगा, तो इसलिए आप इसको यहीं पर आपस में कैंसिल कर दें। 2 को 2 से कैंसिल किया तो पावर में 1 रह गया, तो आपके पास आंसर क्या रह जाएगा? 5 बाय 7। स्क्वायर रूट आपका खत्म हो गया क्योंकि उसको आपने सोल्व कर दिया, इसलिए आप आंसर में स्क्वायर रूट नहीं लगाएंगे, ठीक है। अच्छा एक और क्वेश्चन यहाँ मैं आपको दिखाती चलूँ, ये 1 बाय 16। अब यहाँ पे 1 बाय 16 है, इसी तरह आपने यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना। 1 की फैक्टराइजेशन भी एज इट इज ही चलेगी, 1 मल्टीप्लाई बाय 1, और 16 की 4 मल्टीप्लाई बाय 4, ठीक है। 1 मल्टीप्लाई बाय 1 किसके इक्वल आएगा? 1 के, ठीक है ना। इसके यानी कि 1 टाइम 1 जो है 2 टाइम्स है, 4 भी 2 टाइम्स है। तो आप क्या करोगे? 1 बाय 4 लिखने के बाद इसके ब्रैकेट क्रॉस करने के बाद 2 लिख दोगे कि ये 2 टाइम्स था। उसके बाद स्क्वायर रूट की वैल्यू अप्लाई करें, मल्टीप्लाई बाय 1 बाय 2, कैंसिल हो गया तो आपके पास आ जाएगा 1 बाय 4। ये वाला टेबल जो है स्केयर को रिप्रेजेंट कर रहा है। 1 स्केयर इक्वल टू 1 क्या आता है? 2 स्केयर, 2 मल्टीप्लाई बाय 2 इक्वल टू 4। 3 का स्केयर, 3 मल्टीप्लाई बाय 3 इक्वल टू 9। जिन बच्चों ने इसकी प्रैक्टिस की है आज वो इसकी करेंगे। स्केयर रूट में आप लाते हुए 1 का स्केयर रूट लें, इसकी फैक्टराइजेशन करें 1 मल्टीप्लाई बाय 1, और इसके बाद आपने 2 को इससे कैंसिल कर देना है। अच्छा अभी हमने क्वेश्चन में किया था 2 मल्टीप्लाई 1 बाय 2, ऐसे किया था ये, लेकिन नीचे आपको मैंने बताया भी है, ठीक है ना। 2 की पावर 2 मल्टीप्लाई बाय 1 बाय 2, यहाँ पे आपको बताया गया है कि स्क्वायर रूट की जो एक्चुअल वैल्यू है वो है 1 बाय 2, इसलिए ये 1 बाय 2 आ गया किसकी जगह? स्क्वायर रूट की जगह। जब ये कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास जस्ट जो वैल्यू है वही आपका आंसर रह जाएगी, ठीक है। आपने इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, यहाँ पे मैंने आपको बता दिया था 1 बाय 2 पावर में लाके आप इसके इसकी वैल्यू पुट करके कैंसिल करें। अगर नहीं तो आप इसको स्क्वायर रूट के साथ डायरेक्ट भी कैंसिल कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे किया गया है। 1 की पावर 2 थी और स्क्वायर रूट था 2, स्क्वायर रूट से कैंसिल हो गया तो आपके पास 1 आ गया। सेम हेयर 4
इक्वल टू 4 का स्केयर रूट इक्वल 2 मल्टीप्लाई बाय 2, 2 की पावर में 2, और ये स्केयर रूट से 2 कैंसिल हो गया। इसको आप डायरेक्ट भी कैंसिल कर सकते हैं, अगर नहीं तो इसकी वैल्यू आपको पता होनी चाहिए कि स्केयर रूट की एक्चुअल वैल्यू क्या है, 1/2। ठीक है, अगर आप इसको यहाँ डायरेक्ट भी सॉल्व करते हो तो आपका आंसर 2 ही रहेगा। यहाँ यहाँ तो स्केयर रूट पे आप 2 से डायरेक्ट कैंसिल कर दें, अगर नहीं तो ब्रैकेट लगाने के बाद आप इसको इसकी पावर लिखें, और पावर लिखने के बाद जैसे यहाँ पे किया गया है इसकी पावर 2 थी, 2 की पावर 2 और मल्टीप्लाई 1/2, 2 से कैंसिल हुआ तो आपके पास आंसर आ जाएगा 2।